अस्सलाम वालेकुम हसीब भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से? तबीयत ठीक है हसीब भाई? ये वाली मशीन मैंने आपसे ली थी। मैं हमाद कोयटा चिकलैंड से बात कर रहा हूँ। ये वाली मशीन मैंने आपसे ली थी। आज जो है वो हैचिंग डे स्टार्ट हो गया। मैं आपको दिखाता हूँ। आज आपको ये माशाल्लाह इसका रिजल्ट है, आपको मैं दिखाता हूँ। अभी हैचिंग डे स्टार्ट हुआ है माशाल्लाह। ठीक है, ये इसका एक पोर्शन है, मैं बाकी भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखें हसीब भाई, माशाल्लाह हैचिंग डे स्टार्ट हो गया है। ये देखें हसीब भाई, माशाल्लाह हसीब भाई, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन रिजल्ट है। अभी इनकी हैचिंग स्टार्ट हुई है, बाकी भी कुछ अंडे पड़े हुए हैं, वो भी इंशाल्लाह हैच हो जाएंगे। तो बहुत शुक्रिया आपका और बहुत मेहरबानी, थैंक यू।